शान कहते हैं, पर शैतानों से ले जो टक्कर उसे वीर बजरंगी हनुमान कहते हैं। बोले बालाजी महाराज की जय हो। आइए बालाजी महाराज के रूप से चलते हैं और कहते हैं कि जो खेल गए प्राणों पे, जो खेल गए प्राणों पे है श्री राम के लिए, एक बार तो हाथ उठा लो मेरे हनुमान के लिए। ओ एक बार तो हाथ उठा लो मेरे, हाथ उठाइए ना। देखिए ये रात हर किसी की किस्मत में नहीं होती है, और जिसकी किस्मत होती है उसको ये खुद बुलाता है, हर कोई नहीं आ पाता है। इतनी रात को बाबा के दरबार में बहुत श्रद्धालु आते हैं दिन में, लेकिन रात में इनके चरणों में भजन करने का आपको अवसर मिल रहा है, तो इसे जाने नहीं देना। जितने भी भक्त बैठे हैं सबको अपनी ताली सेवा जरूर देनी है। कोई बार तो हाथ उठा लो मेरे हनुमान के लिए, एक बार तो हाथ उठा लो मेरे हनुमान के। जो खेल गए प्राणों पे, जो खेल गए प्राणों पे तो श्री राम के लिए, एक बार तो हाथ उठा लो मेरे हनुमान के लिए, एक बार तो हाथ उठा लो मेरे हनुमान के लिए। एक बार
मेरे बाबा का नाम मुख को खोलता क्यों नहीं है? आज का न बोलना, उस दिन याद आएगा। तू बोलना तो चाहेगा लेकिन बोल नहीं। ये वही दिन है शुक्रिया अदा करने का। बोलिए ना, कोई कोई बार तो हाथ उठा लो मेरे नाम के लिए, कोई कोई बार तो हाथ उठा लो मेरे हनुमान के लिए। मंगल भवन मंगलहारी, द्रव्य सुदर्शन रथे अजनी बिहारी। सिया राम जय जय राम, राम सिया राम जय जय राम। मंगल भवन अमंगलहारी, द्रव्य सुदर्शन रथे अजनी बिहारी। राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम जय जय राम। रघुकुल रीत सदा चलिया प्राण जाए पुर वचन बनाए। आपको भी बोलना है, बोलिए ना, राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम। ना अभाव में आता है ना प्रभाव में आता है, ना अभाव में आता है ना प्रभाव में आता है। मेरा बाबा तो सिर्फ भक्तों के भाव में आता है। जरूरी नहीं है 5000 की भीड़ बैठी हो, चकाचौंध हो, जब जागरण होता है उसके लिए 5 लोग होता है, लेकिन भाव बहुत जरूरी है। भाव होना चाहिए। राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम जय जय राम। सर में भक्तों की ये पूरी करे मुरादे, सर में भक्तों की ये पूरी करे मुरादे। रहती गुर में सोनू दुखियों के दुख दिखाए, रहती गुर में सोनू दुखियों के दुख दिखाए। और सुनिए, दुनिया से निराली ये भजन की अंतिम कड़ी है, भजन की अंतिम कड़ी है। इसमें सबको अपनी ताली से बदलनी है। दुनिया से निराली इनके, दुनिया से निराली इनके, वो दोनों धाम के लिए। हाँ, पीछे जितनी मेरी भाभी जी खड़ी हैं, बहुत प्यारी व्यवस्था कर रखी है। दरबार में आकर बैठिए कि रहोगे चौखट से दूर तो सब खोना ही खोना है। यहाँ मेरे बाबा के दरबार में आकर बैठो, वहाँ पर पीतल और यहाँ पर सोना ही सोना है। आइए तो हाथ उठा के सीधे सीधे, आपको ज्यादा परेशान नहीं करेंगे। लास्ट भजन है, लास्ट भजन की सॉरी कड़ी है लास्ट के। हाँ सीधे सीधे हाथ क्योंकि बारी तो हाथ उठाओ सीधे सीधे जी, जिसको नहीं आया। आइए बोले सच्चे दरबार की जय हो। यहाँ पे बैठो ना भाभी जी, हाँ बाहर बैठो ना, कितनी प्यारी व्यवस्था। देखिए ये इधर हो जाएंगे बहू जी, इनको भी इधर आ जाओ ना, कितनी जगह है। यहाँ पे आइए, हाँ आ जाइए, बाहर आ जाइए। कि जो मेरे
बाबा के दरबार में पास है वही मेरे बाबा का खास है, और जो दूर है वो मजबूर है। आ जाइए। हाँ, बोले सच्ची दरबार की जय हो। अरे मेरे माते बहने जो भी हैं, जो बाहर आ जाओ। आइए, प्यारी हाजिरी हमारे भरतरी बाबा जी के चरणों में लगाते हैं। देखिए आपके लिए चाय भी मंगवाती हूँ, ताकि आप थोड़ी चाय पिए तो एनर्जी आ जाए, अपने जोश आ जाए नाचने के लिए, है ना? तो सबको चाय दो भैया, पहले मेरे डिपार्टमेंट को भी दो। आइए।